दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ आज आपके लैपटॉप में या डेस्कटॉप में इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए आपके पास लैन केबल नहीं है या आप अपने मोबाइल से कनेक्ट करना चाहते हैं। अगर वाईफाई नहीं है तो भी आप अपने मोबाइल का इंटरनेट कैसे यूज़ करेंगे कंप्यूटर में, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम अपने मोबाइल का जो भी डेटा केबल है यूएसबी पोर्ट में लगा देंगे, आप देख सकते हैं। और लगाने के बाद हम लोग आ जाएंगे अपने मोबाइल पे। लगा दिया मैंने, आप देख सकते हैं मैं अपना मोबाइल जो है वो अटैच कर दिया हूँ। और आप लोग अपने अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाएंगे और जाने के बाद अदर कनेक्शन पर्सनल हॉटस्पॉट उस पर क्लिक करेंगे। अदर शेयरिंग मोड उस पर क्लिक करेंगे। ईयरफोन नेटवर्क वाया यूएसबी पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आप लैपटॉप में देख सकते हैं ये जो क्रॉस का आइकॉन बन रहा है ये अटैच हो जाएगा इंटरनेट से। मैंने कर दिया हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ से ये हो गया। मैं इंटरनेट चालू करके भी दिखा देता हूँ। ब्लूटूथ चालू कर लेता हूँ। देख सकते हैं आप, सब आप चला सकते हैं अपने किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन से। कंप्यूटर हो या लैपटॉप हो, आप कनेक्ट करके इजीली इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए।